अरे ज्यादा पानी में मत खेलना, ठंड लग जाएगी, सर्दी हो जाएगी। बेटा अपनी हेल्थ का ध्यान रखना। माँ, बचपन में तो आप पानी वाली होली से मना करती थीं। आज क्यों नहीं मना कर रही? बेटा तब डरती थी क्योंकि तब AWPL का कफ डॉग नहीं था, पर आज चिंता नहीं है क्योंकि मुझे पता है कफ डॉग तुम्हारी सर्दी खांसी से हिफाजत करने में मदद करेगा। इस होली रंगों के साथ AWPL कफ डॉग भी घर ले आइए। डर को छोड़िए, खुल के होली खेलिए, क्योंकि सर्दी खांसी से बचाव में कफ डॉग है आपके साथ।